सैमसंग A02s रिंगर मसला है। दो मैं मैथड तुहानूं दसांगा, ठीक है जी। दो मैथड ने 100% ए सिर्फ चैक करने वास्ते लाया, अल्ट्रेशन करके 100% क्लीयर करके तो फिर वीडियो बनाई दी, ठीक है जी। जिहड़े नए दोस्तों वो चैनल नूं सबसक्राइब भी कर लो तो बैल आइकन नूं भी प्रेस कर लो ताकि नोटिफिकेशन मिलती रहे, ठीक है जी। ए स्ट्रिप है, ठीक है जी। दो एक जिहड़ा मैं डायरैक्ट इत्थों तुहानूं जंपर अप्लाई करने का तरीका दसांगा, ठीक है जी। एक दो तीन पहले तीन पॉइंट है ने ये सामने अपोजिट साइड ते पहले तीन पॉइंट उत्ते ते थल्ले, ठीक है जी। इन्हां चों अप्लाई करके तुसी डायरैक्ट जिहड़ा इत्थे अप्लाई करके तुसी चला सकते हो। अगर फिर भी मसला ना होवे फिर यह पॉइंट जांदे पे ने बोर्ड दे विच बिल्कुल क्लीयर तुसी वीडियो वॉच करनी है। ए देखो जी मेरा फेस इत्थे नहीं क्लीयर होया, फिर मैं इहनूं क्लीयर कीता है इत्थों आके, ठीक है जी। एक पॉइंट इत्थे लगे जिहड़े डाइवर्ट इत्थों सड़िया ये रिमूव करके फिर इत्थे जंपर मैं अप्लाई किया, ठीक है जी। मेरा एक खराब आ पॉइंट इत्थों जंपर अप्लाई किया। तुहाडे दे अगर दोए दे फेस नहीं आ रहा तो फिर तुसी एक इत्थों जंपर अप्लाई कर सकते हो, एक इत्थों जंपर अप्लाई कर सकते हो, ठीक है जी। और ए देखो ए जंपर इत्थे मैं लाया है, ठीक है। ए साइड पे दूसरा जंपर तुसी इत्थे ला सकते हो, डायरैक्ट भी ला सकते हो, ठीक है जी। थैंक यू सो मच। और नई ऐसी पेटेंट और 100% श्योर वीडियो वास्ते लाइक कमेंट और बेल आइकन प्रेस कर लो।